हम बनाने जा रहे हैं एक एरोप्लेन जो बहुत ही स्मूथ लैंड करता है और वो भी बहुत फास्ट है। इसमें बस एक कटर, स्टेपलर, एक रजिस्टर का पेज और एक कार्डबोर्ड या गत्ता या फिर जो भी आपके नोटबुक के पीछे एक कवर का लगा होता है ना, कवर, उसको भी ले सकते हैं आप टेल बनाने के लिए बस। और एक स्टेपलर, बस इन चीज़ों की जरूरत है और आपका फिर बन जाएगा फास्ट एंड स्मूथ लैंडिंग प्लेन। तो आइए हम इसे बनाते हैं। ये देखिए, इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।